एक गांव में नीलू नाम की एक चिड़िया रहती थी। उसके पंख छोटे थे, इसलिए वो ऊंचा उड़ नहीं पाती थी। बाकी चिड़ियां उसका मजाक उड़ाती थीं। एक दिन गांव में आग लग गई। सभी जानवर घबरा गए। नीलू ऊंचा तो नहीं उड़ सकी, लेकिन वह तेजी से हर घर के पास जाकर सबको सावधान करने लगी। की आवाज़ सुनकर लोग समय रहते बाहर निकल आए। आग बुझने के बाद सबने नीलू को धन्यवाद दिया। नीलू मुस्कुराई और समझ गई कि कमी होने पर भी कोई न कोई खास ताकत जरूर होती है। सीख: हर किसी में कोई न कोई गुण होता है।